हेलो दोस्तों, आज हमने बाथरूम की फिटिंग की है। तो ये हमारी मेन लाइन है बाथरूम के लिए और हमने यहाँ पर वॉश बेसिन के लिए पॉइंट छोड़ा है। ये देख सकते हैं आप ठंडे का। और यहाँ पर दो नल के लगेंगे बाथरूम में अंदर, ठंडा और गर्म। और ये हमारी मेन लाइन आगे। और यहाँ पर सिस्टम और जेट स्प्रे के लिए पॉइंट छोड़ा है। और यहाँ पर एक छोटा नल का लगेगा और ये ऊपर गीजर के लिए मेन लाइन।